में सो रहा था तब उसे दीवार से नॉक नॉक करने की आवाज आती है और इस आवाज की वजह से वो रात को सो नहीं पाता। अगले दिन लिफ्ट में उसे एक लड़की मिलती है और इससे पता चलता है कि ये लड़की उसकी पड़ोसन है, इसलिए इसको ऐसा लगता है कि यही थी वो लड़की कल रात को ना कर रही थी मेरी दीवार पर है, इसलिए इसको ऐसा लगता है कि यह लड़कियों से बात करना चाहती है। रात को ये दीवार के जरिए उस लड़की से बात करने की कोशिश करता है और इसको जवाब भी मिल रहा था नॉक नॉक के जरिए। अगले दिन लिफ्ट में फिर से वो लड़की मिलती है और लिफ्ट में फिर से वो लड़का नॉक नॉक के जरिए उससे बात करने की कोशिश कर रहा था। सब देखती है तो उसे काफी अजीब लगता है, लेकिन वो इस बात को डालकर वहाँ से चली जाती है। अगली रात को दीवार पर काफी नोक नोक करता है लेकिन कोई भी रिप्लाई नहीं आता, इसलिए वह चला जाता है उस लड़की के कमरे में है। लेकिन जब वो जाता है तो देखते हैं कि उस कमरे में कोई भी नहीं है और घर का सारा सामान बिखरा हुआ है। ऐसा लगता है कि सालों से उस घर में कोई भी नहीं रुका है। लड़की ये सब देखकर वो जल्दी से भागकर आता है अपने कमरे में और जिस दीवार से नोकझोंक की आवाज आ रही थी वो उस दीवार को तोड़ देता है और उस दीवार से निकलता है एक